नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास Realme P2 Pro 5G मोबाइल है दोस्तों, उसमें आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में आना है। आने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऑप्शन मिल जाएगा आपको रिंगटोन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लासिक्स थीम्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी ट्यून चेंज करनी है उस पर आप क्लिक कर देना है। देखते हैं यहाँ पे ये टून्स सारी की सारी दी गई हैं, जो भी आपको पसंद आए वो लगा सकते हैं। और यहाँ पे वन दिस डिवाइस पे क्लिक करके अगर आपके गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी सेलेक्ट करके लगा सकते हो। इस तरीके से रिंगटोन चेंज भी कर सकते हो और नए सॉन्ग भी लगा सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।